हम सब्जी बना रहे थे, मैडम और पुलिस वाले सब दरोगा फरोगा सब आए थे और हमसे बोले निकलो बाहर। तो हमने जो बोला मैं खाना तो बना लें दो, क्या बात हो गई। मैम 9 तारीख को पहले हमारे घर तोड़ने आए थे, बिल्डोजर चल गए थे यहाँ पर, बाहर का कमरा हमारा तोड़ दिया गया था। फिर उसके बाद वो लोग सब चले गए थे। 14 तारीख को आए थे, 14 तारीख को उन्होंने सारे घर हमारे तोड़ दिए, सामान निकालने का मौका भी नहीं दिया था। हम यहाँ तक कि हमें निकलने का मौका भी नहीं दिया। हम पीछे जंगल है, हमारे खिड़की है, वहाँ से हम कूद के निकले थे। Over 135 families, predominantly Muslim, have lost their homes in Nai Basti in Uttar Pradesh after their pakka houses were razed to the ground to create space. Why did this happen? This settlement is opposite the holy Hindu shrine of Krishna Janmasthan, and the Indian Railways has plans of possibly building a station near the shrine. This is part of its plan to revamp the rail corridor running across the 12-kilometer Mathura Vrindavan stretch. The Railways is converting narrow gauge lines to broad gauge so express trains can run along the route. But this redevelopment has come at a huge cost. These families who had settled here since or before 1978 now find themselves sitting amidst the rubble of their former homes with their belongings buried beneath. Up to 500 people, including pregnant women, the elderly, and those with medical conditions, now camp in tents where their homes once stood. हम बेटा ऐसे मांगते खाते, बहुत गरीब है बेटी। हम हमारे पीछे से आके हमारे सामने हमारा बुलडोजर फिर के हमारे सब घर मकान जा तक बेटा बर्तन 2-4 हमारे खाने पकाने वो भी ना निकालने दिए, ना कोई सामान निकालने, और हमें धक्का मार के और डंडे और मार के जाओ जेल में दफन कर दो इनको। बेटा बहुत बुरी अत्याचार हमारे साथ हुआ। हम ना अब भी हम भूखे बैठे, चाय तक को बैठे, क्या बच गया हमारे पास, कुछ भी ऐसी साधन नहीं हम खा सके, हमसे घर से बेघर कर दिए। Irshad, a daily wage labourer, said the demolition drive happened without warning. 9 तारीख को यहाँ पर रेलवे विभाग के लोग आए और आकर यहाँ बिल्डोजरों से उन्होंने मकानों को ध्वस्त करना शुरू कर दिया, बगैर किसी जो है परमिशन के, बगैर किसी उसके। कोई यहाँ के लोगों को नहीं मालूम था कि यहाँ पर आएंगे। हाँ, अगर वो लोग 2 रोज़ पहले आकर यहाँ के लोगों को कहते थे कि आप लोग यहाँ से मकानों को खाली कर दीजिए, आप रेलवे विभाग वालों ने ये कहा था कि आप बाहर निकलिए मकान टूटेंगे। अब आप बताइए, इंसान अपनी जान बचाएगा क्या सामानों को निकालेगा? अपनी जान बचाकर लोग प्लेटफार्म पर बाहर आ गए और मकान टूटते चले गए। उसके बाद में उन्होंने आधे से ज़्यादा मकान तोड़ने के बाद फिर चले गए। फिर 5 दिन बाद में वो आए, 14 अगस्त को आकर उन्होंने और इसी तरह से मकान तोड़ना शुरू कर दिया। और प्रशासन इतना था कि लोगों ने प्रशासन की डर की वजह से कुछ बोल नहीं पाए, क्योंकि गरीब लोग हैं यहाँ के। अगर प्रशासन से भी आवाज़ उठाते तो भी ये लोग कुछ नहीं कर पाते, रेलवे से आवाज़ उठाते तो भी कुछ नहीं कर पाते। For children like Khushnama, the dream of going to school has been shattered. 3 में मैम हमारे सब दब गए मैम हम यहाँ पे ही थे। हम स्कूल जाने की तैयारी कर रहे थे, एकदम वो आगे ना वो मैम तोड़ने वाले एकदम तोड़ दिया मैंने। हम जल्दी से बाहर निकले। ये पटिया गिर पड़ी थी, जब एकदम गाड़ी फाड़ी समय सब दब गया मैं, फिर बेहोश और हो गया था। In early August, the hapless families approached the Supreme Court and were granted a temporary stay. But later in the month, the court refused to extend its stay order against the demolition drive. So what's the legal recourse now for these families? The Supreme Court has now said that the families can approach the High Court to seek rehabilitation. However, an Indian Railways official said that when it comes to slum resettlements, the railways provide no relief to affected families in most cases. For the 135 families, the legal fight is going to be long and daunting.